ठीक है अभी मुझे क्या ढूंढना है यार। ये देख ये तो बात जाना है। मुझसे से लिए बड़े आज एक भैया आए थे सुनना है। एक भैया आए थे उनको ही जन्म शेफर्ड दिया। वो इन कह रहे थे जो 4 महीने का जब बोल रहे थे क्योंकि तुम्हारी क्या ये देख कान उल्टा हो गया। ठीक कर लीजिए ये देख ले आने की सही से ले दूसरे ले लो जाओ बस और थोड़ा सा काट दिया जहाँ पे तो हाथ चढ़ेगा। दिखा जहाँ पे तो हाथ चढ़ेगा एक का फोटो दिखाएंगे पूरा। हमारी अगली वीडियो ये आप देख सकते हैं शेबल कलर का जर्मन शेफर्ड है और ये देखिए यही बहुत अच्छी प्योरिटी वाला बोल लो ना तो मैं बाद में डाल लूँगा ऐसे बाद में डालूँगा टेंशन से काट दूँ बैटरी आई हुई देखा।